हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। दोस्तों ये गाड़ी है हुंडई की आई-10 कापा इंजन वाली। तो गाड़ी में वाइब्रेशन बहुत ज़्यादा है, इंजन मिसफायर कर रहा है। ये BB50 है। तो जो चेक इंजन लाइट है वो भी हमारी ब्लिंक कर रही है। तो मिरर में भी देख सकते हो आप, इंजन में वाइब्रेशन है। तो हम स्कैनर लगा के कैसे डायग्नोस करेंगे। पहले तो देखो, रीड फॉल्ट कोड, नो ट्रबल कोड। तो हम देखने वाले हैं कैसे इस फॉल्ट को ट्रेस कर सकते हैं। ये देखो, हमने जाना लाइव डाटा में। लाइव डाटा गए और नीचे चलते जाना। यहाँ पे आएगा इंजन मिसफायर। ये देखो, यहाँ पे आएगा इंजन मिसफायर करंट सिलेंडर 1 2 3 और टोटल मिसफायर डिटेक्ट। ये 8 के 8 कॉलम है, हमने सेलेक्ट कर लेनी है, कस्टम कर लिया। तो आप देख सकते हैं जो मिसफायर है लगातार बढ़ रहा है। 378 बार मिसफायर किया है इसने। तो एक बार 2 नंबर सिलेंडर ने भी मिसफायर किया है। लाइव डाटा में आप देख सकते हैं। दोस्तों जो लाइव डाटा में देखो, ये हमारा जो 2 नंबर सिलेंडर है 6 बार मिसफायर कर चुका है और 3 नंबर सिलेंडर 10 बार। एक बार जब साइलेंट हुआ था, देखना, एक्सीलेटर करूँगा, 2 नंबर ने 1 बार किया है, ये देखो 2 नंबर और 3 नंबर हमारा जो मिसफायर कर रहा है। 1 नंबर भी हमारा सही है, 4 नंबर भी सही है। तो टोटल ये देखो कितनी बार मिसफायर कर चुका है, देखो। तो हम चेक करने वाले हैं 2 नंबर और 3 नंबर को। दोस्तों जो 3 नंबर है हमारा काम नहीं कर रहा। ये देखो, इसमें पानी है। ये देखो, इसमें पानी बड़ा लगता है, कहीं ने पानी इंजन पे मारा, इसलिए। तो इसको क्लीन करके हम देखेंगे लगा के। जो 2 नंबर है उसमें भी शायद वाटर होगा, उसमें भी वाटर है। देखो, तो करने वाले हैं हम इसको क्लीन करके आपको दिखाएंगे आगे गाड़ी। दोस्तों ये देखो, इसमें प्लग में पानी भरा पड़ा है। लगता है कस्टमर ने गाड़ी वॉशिंग करवाई होगी। इसमें भी देखो पानी पूरा भरा पड़ा है। खोलेंगे हम इसको, करेंगे क्लीन। दोस्तों जो हम प्लग को क्लीन करेंगे, निकाल दो। ये देखो पानी भरा पड़ा है। एयर मारेंगे इसमें। दोस्तों जो गाड़ी है हमारी साइलेंट हो चुकी है। हमने प्लग और वायर क्लीन करके लगा दी है। तो इधर हम स्कैनर में देखने वाले हैं दोबारा जो मिसफायर कर रहा है कि नहीं कर रहा है। स्कैनर में हम देखने वाले दोस्तों लाइव डाटा में। क्या वजह हमारी अब मिसिंग है, हुई सेटिंग हुई है कि नहीं सेटिंग हुई। मेरे हिसाब से होगी। ये गाड़ी की आवाज़ बता देती है कि मिसिंग है या नहीं है। तो इसको पकड़ने का तरीका यही है, आसान तरीका। अगर आपके पास स्कैनर है तो बाकी एक्सपीरियंस के हिसाब से तो
डायग्नोस हो ही जाता है कि कहाँ पे प्रॉब्लम है। ये देखो दोस्तों, यहाँ पे आ गया हमारा जो 1 नंबर, 2 नंबर, 3 नंबर, 4 नंबर, ये हमने कर लिया सिलेक्ट। जैसे हम एक्सीलेटर कर रहे हैं, यहाँ पे जो डाटा है 0 है, इसका मतलब है जो हमारी मिस फायर है, मिसिंग एज ख़त्म हो चुकी है। तो चलो, इसमें तो पानी डाला था, कई बार ऐसा वायर की प्रॉब्लम हो या प्लग की प्रॉब्लम हो, हमको नहीं पता चलता। तो ऐसे हम डायग्नोस कर सकते हैं इस तरीके से, लाइव डाटा देख के। सारा खेल लाइव डाटा भी होता है। तो अगर वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करो, शेयर करो, लाइक करो।